हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल SN फार्मा। मैं आज आपके लिए लेकर आया न्यू मेडिसिन्स। ये तीनों है जिसका नाम है टेस्क्यू एक्स, टेस्क्यू DX, टेस्क्यू LS। जो ये रेड कलर की है जिसका नाम टेस्क्यू DX है, वो इस्तेमाल करते हैं हम कोल्ड में, कफ में, रनी नोस हो या नाक जाम हो गई हो या ज़्यादा सर्दी आ रही हो या आँख में से आंसू आ रही सर्दी की वजह से या फिर नाक जाम हो गई हो, इस सब कंडीशन में हम इसका यूज़ करते हैं। और इसकी प्राइस है 110 रुपये। आप देख सकते हैं। शेक विल बिफोर यूज़ है। ये ड्राई कफ के लिए ज़्यादा अच्छा है। इसके ऊपर लिखा भी हुआ है। ये 100 ml की है बॉटल। अब लेते हैं हम दूसरी मेडिसिन्स जिसका नाम है TSQ प्लस। ये जो ग्रीन कलर की है मेरे हाथ में देख रहे हैं, एक्सपेक्टोरेंट लिक्विड है, खांसी के लिए है। ये कफ इन चिल्ड्रन के लिए, बच्चों को अगर कफ हो गया हो उसके लिए, या सीने में जलन हो रहा हो उसके लिए, या सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है उसके लिए है, और कफ को रिमूव करने के लिए है। और इसकी प्राइस है 105 रुपये। ये बच्चों के लिए बहुत अच्छी है। ये शेड्यूल की है। शेक विल बी फॉर यूज़। अब तीसरी दवा देखते हैं जिसका नाम है TSQ LS। ये येलो कलर की जो दिख रही है मेरे हाथ में, इसका यूजेस है, ये शुगर फ्री है। इसका हम यूजेस देखने वाले हैं, जैसे हो गया कफ को रिमूव करना हो गया, या सांस की नाली में उसके अंदर कफ जम जाता है उसको रिमूव करने के लिए, या फिर रनी नॉइज़, ज़्यादा सर्दी हो गई उसके लिए, ज़्यादा सर्दी हो गई उसके लिए, और ईचिंग हो गया या वाटरी आइज़ हो गई, इस कंडीशन में हम इसका यूज़ करते हैं। और इसकी प्राइस है 99 रुपीज़। अब बॉटल पे देख सकते हैं। ये भी बहुत अच्छी है। इन सब के थोड़े थोड़े साइड इफ़ेक्ट होते हैं, जैसे ज़्यादा यूज़ कर लेने पर कॉन्स्टिपेशन हो गया, या फिर सीने में जलन हो गया, या फिर उल्टी जैसे लगना या घबराहट। जब यूज़ ज़्यादा करेंगे तो साइड इफ़ेक्ट होते हैं। इस वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं नए वीडियो में। ये सारी दवा तीनों कफिंग के लिए है, सर्दी ज़ुकाम बुखार, सर्दी के लिए, बुखार के लिए नहीं है। फिर मिलते हैं नए वीडियो में नई मेडिसिन के साथ। तब तक के लिए बाय।